मशीन है। ये हैंडी वाइब्रेटर देख पा रहे होंगे आप, ये रिंग बेंडिंग मशीन जो कि धूम मचा रही है, इसकी बहुत ही डिमांड है। 3 फेज सिंगल फेज हर तरह की मशीनें हैं, देख पा रहे होंगे आपको, एकदम बेहतरीन, एकदम धूम मचा रही है एकदम। ये देखिए, ये मैंने 135 डिग्री वाला दबा दिया। अब हम दबाएंगे 90 डिग्री वाला। ये 135 डिग्री वाले का अलग है फुट माउंट, और 90 डिग्री का अलग है। अब हम 90 डिग्री वाला दबाएंगे। देखिए ये 90 डिग्री पे रुक गया, अब फिर ये वापस चला गया। फिर क्या है, फिर से हम 90 डिग्री वाला दबाएंगे। ये देखिए, ये मैं तरीका बता रहा हूँ, पहली बार चला रहा हूँ। ये फिर से हम 90 डिग्री वाला दबाएंगे। ये 90 डिग्री वाला दब गया और ये अपने आप पीछे चला जाएगा। फिर क्या है, आपको एक बार इसको पलट के और फिर से एक बार ये सिरे पे वाला दबाना है। 90 डिग्री वाला ही दबा देता हूँ। ये देखिए 90 डिग्री दब गया। अब उसके बाद क्या है, इसको आगे बढ़ा दीजिए और वहां टच कर दीजिए। ज्यादा पीछे तो नहीं हुआ। हाँ, ये देखिए 90 डिग्री वाला दबा देता हूँ। ये देखिए उल्टा सीधा कैसा ही बनाया मैंने, रिंग बना दिया। देखिए खाली नहीं बैठने वाले, इतनी सारी मशीनें लेके आया हूँ कि कोई ना कोई बिजनेस आपसे करवा के ही रहूंगा। ये मेरा आप लोगों से कमेंट है। मशीनों का एकदम भंडारे एकदम आप पॉजिटिविटी रखिए, अपना लक्ष्य बनाइए। कुछ भी इम्पॉसिबल नहीं है, कुछ ना कुछ बिजनेस जरूर मिलेगा। इतनी सारी मशीनें हैं और आप में जो पावर है, जो सुपर पावर है, वो जागेगी। अपने लक्ष्य को निर्धारित कीजिए और भाग्य के भरोसे नहीं रहना है। वैसे तो जो कहते हैं कि भाग्य में जो लिखा रहता है वही होता है, पर भाग्य के भरोसे कभी नहीं रहना है। सपोज कीजिए कि घर के अंदर आग लग गया और आग लग गया और आप सोचे कि भाई मेरे भाग्य में बचना होगा तो बच जाऊंगा, नहीं तो निकल जाऊंगा। वहां पे उसके बीच में हमें ये नहीं सोचना है, हमें उससे तैयारी रखनी है, कोशिश करनी है। कोशिश हमेशा करते रहिए, उसमें से निकलिए, भागिए, भागेंगे, निकलेंगे, बाहर आएंगे तो जरूर बचेंगे। नहीं तो परमेश्वर के हाथ में तो सबकी जिंदगी है। हम भागने की भी कोशिश कर रहे हैं और जब भाग्य में लिखा हुआ कि उसी में जलना है तो ऊपर से कुछ गिरेगा, खल्लास। तो इसलिए कृष्ण जी का नाम लेके काम कीजिए, कर्म करते रहिए, एक्शन लेते रहिए। सबसे बड़ी पावर वही है, कर्म करना। आपने जो सोच लिया, प्लान बना लिया, तो उसको कर डालिए। ये नहीं कि हम छोड़ दे। हिम्मत मत हारिए, एकदम आप इतने पावरफुल है मैं बता नहीं सकता हूं। हमें बस अपनी अंदरूनी शक्ति को पहचानना है और डट के मुकाबला करना है। जिस भी काम को, जिस भी चीज को आप करना चाहते हैं उस पर रिसर्च करिए, उस पर एक्शन लीजिए। टेक एक्शन राइट नाउ, वही आपका सबसे बड़ा पावर है। और इम्पॉसिबल तो कुछ नहीं है, मशीन वाला हमेशा आपके साथ है। तो इन मशीनों के बारे में जो भी जानकारी चाहिए हो और डिटेल में, तो प्लीज इस बोर्ड लाइन नंबर पे कॉल कीजिए, आप डिटेल में जानकारी लीजिए। वीडियो बहुत बड़ी हो जाती है इसलिए। और ये हमारा जो सबसे बड़ा प्रोजेक्ट है वाइब्रेटरी रोलर का, जो कि मैं दिखा रहा हूँ, मैं इसे चालू करके भी दिखाऊंगा आपको। देखिए इसका रास्ता बना के, और इसके बारे में पूरी डिटेल से जानकारी दूंगा कि क्या क्या फायदे हैं। तो इसके अंदर देख पा रहे होंगे, ये इसका बैक गियर और फॉरवर्ड गियर दोनों है। रिवर्स फॉरवर्ड ये इसका ये गियर हो गया। और इससे क्या है, ये वाइब्रेशन करता है बहुत ही हाई, इंजन की स्पीड भी तेज हो जाएगी और ये हाई वाइब्रेशन करने लगेगा। इसका ये हैंडल है, ये पिन अपने हाइट के अकॉर्डिंग ऊपर नीचे कर सकते हैं। देखिए ये नीचे कर लीजिए, तो यहाँ लगा दीजिए, इसे पीछे खींच के आप यहाँ कर दीजिए, तो ये जहाँ पे आपको सुटेबल लगे वहां पे लगा सकते हैं ये पिन। ये देखिए ये लग गया। और ये इसके पहिए जो आप देख पा रहे होंगे, इसका डाया जो है 400 mm का डाया है इसका भी 400 mm है। और जो चौड़ाई है 600 mm के लगभग में आती है। और ये ग्रिस का सुपर पावरफुल, जिसके बारे में मैंने वीडियो बना रखी है, ग्रिस का 3000 RPM का डीजल वाला सेल्फ स्टार्ट इंजन है, जिसमें आप बैटरी का सिस्टम लगा हुआ देख रहे हैं। देखिए, और एक इसके अंदर ये स्टॉपनर लगा हुआ है, बैटरी को ऑन ऑफ करने का सिस्टम लगा हुआ है। और इसकी ये हाइड्रोलिक टैंक है जो देख पा रहे होंगे, ये फुली हाइड्रोलिक से चलता है, इसमें हाइड्रोलिक मोटर भी लगी हुई है। और देख पा रहे होंगे आप इसको, एकदम चारों तरफ से देखिए, ये इसका पानी का वाटर टैंक है, इसमें पानी भी निकलता है, गिरता रहता है। इसका ये बेल्ट का कवर है, ये देख पा रहे होंगे, ये बेल्ट का कवर है। और ये इसकी हैंडल हो गई। और ये डीजल से चलने वाला सेल्फ स्टार्ट इंजन है, इसके अंदर चार्जर भी लगा हुआ है। अब मैं इसको स्टार्ट करके चालू करके दिखाता हूं आपको, डेमो करके। देखिए स्टार्ट, ये इसका स्टॉपनर है, इंजन को जब भी चालू हो जाए तो बंद करने का सिस्टम है। तो हम यहाँ से सेल्फ मारेंगे, ये अभी ऑफ पे है, जैसे ही ऑन करेंगे सेल्फ मार देंगे। मैंने ऑलरेडी इसके बारे में डेमो दे रखा है, तो हमें पहले इसे ऊपर उठाना है। देखिए
चालू हो गया। चालू करने के बाद हम इसको अप एंड डाउन करके देखेंगे। देखिए ये रिवर्स फॉरवर्ड करेंगे, ये देखिए आगे जा रहा है, ये पीछे जा रहा है। अब ये चलते में थोड़ा सा घुमा लेते हैं हमसे, ये देखिए किस तरह से घूम गया। अब हम इसे आगे करेंगे, देखिए सामने से दिखाओ। ये हम बैक करेंगे, देखिए बैक हो रहा है, देखिए किस तरह से बैक हो रहा है। एकदम ध्यान से देखना इसमें क्या क्या फंक्शन है। बीच में ये रुक जाता है। अब हम इसको वाइब्रेशन अगर करना हो तो देखिए वाइब्रेशन करेगा। पहले थोड़ा सा और आगे ले लूँ मैं, ये देखिए वहाँ पे ऊंचा है, देखिए कैसे गड्ढा कर देगा। बहुत हाई वाइब्रेशन होता है इसके अंदर। और ये देखिए ये रोक दिया मैंने। अब आप ध्यान देना, इसको जैसे ही चेक करूँगा, ये देखिए देखा आपने किस तरह से हाई वाइब्रेशन कर रहा है और ये आगे पीछे भी चल रहा है। ये देखिए देखिए आगे करिए, देखिए किस तरह से हाई वाइब्रेशन करेगा ये। हल्की सी वाइब्रेशन करके आप इसे चला भी सकते हैं। देखिए वाइब्रेशन भी हो रहा है, इसके अंदर वाइब्रेशन भी होगा और चलता भी रहेगा। देखिए हल्की सी तेज करके, यानी वाइब्रेशन करना हो वाइब्रेशन कर लीजिए और चलाना हो आगे पीछे तो चला लीजिए। बहुत सारे फंक्शन है इसके अंदर। अब हम इसे बंद करते हैं। बंद करने के लिए हमारे पास ये वाला हिस्सा है, ये देखिए। वैसे ये लगा के नहीं देते, ये सिस्टम हमने बनाया है बंद करने के लिए। तो बहुत ही बेहतरीन हैंड आपको साइड पे एकदम लाइव चलता होगा कि किस तरह से ये वर्क करता है। अब इसकी मैं जानकारी और स्पेसिफिकेशन के बारे में बताऊंगा। देख पा रहे होंगे अभी यहाँ मशीनें भी नहीं है, एक भी एकदम खाली पड़ा है। तो इससे क्या है, एक जगह ध्यान जाएगा। तो एकदम वीडियो के लास्ट तक बने रहिए, बहुत ही इंटरेस्टिंग जानकारी दूंगा। तो ये डबल ड्रम रोड रोलर है। कहूंगा कि इसके अंदर स्पेसिफिकेशन क्या है और क्या क्या चीज है, कितना वाइब्रेशन करेगा, कितना तेल खाएगा, कितना मोबिल ऑयल डालना चाहिए, कहाँ कहाँ से इसको ऑपरेट करते हैं, क्या क्या इसके फंक्शन है। वीडियो के लास्ट तक बने रहिए। तो देख पा रहे होंगे इसके अंदर ग्रिप्स कंपनी का डीजल इंजन 1540 जो कि मॉडल नंबर है, बहुत ही बेहतरीन है। ये सबसे फास्ट और 3000 आरपीएम पे ये वर्क करता है। इसके डिजाइन ऐसा है कि बहुत ही बेहतरीन है। और इसके अंदर जो ये देख पा रहे होंगे एमारॉन की बैटरी साथ में आती है। ये सेल्फ स्टार्ट इंजन है, सेल्फ से भी स्टार्ट हो जाएगा, रस्सी से भी स्टार्ट हो जाएगा। इसकी रस्सी भी है, देख पा रहे होंगे ये रस्सी से भी स्टार्ट हो जाएगा जब कहीं पे बैटरी डिस्चार्ज हो जाएगी तो। और इसके अंदर जो ये बैटरी है ये एमारॉन कंपनी की है। यहाँ पे ऑन ऑफ स्विच लगा हुआ है, देखिए इस तरह की चाबी है, आप देख पा रहे होंगे ये यहाँ पे लग जाएगा, यहाँ भी ऑफ है। उससे पहले ये आप देख पा रहे होंगे ये रेड कलर का क्या है, ये नया है। इसके अंदर क्या है, इससे ऑन ऑफ करते हैं। इसे हम ऑन कर देंगे तो इसके अंदर बैटरी की लाइट जाएगी और इसको ऑफ कर देंगे तो बैटरी की लाइट नहीं आएगी। सपोज कीजिए मैं चालू करके दिखाता हूँ इसको। इसे हमने ऑन कर दिया और ये हम जैसे ही सेल्फ मारेंगे इसका, ये उठा के देखिए चालू हो गया और यहाँ से बंद कर दीजिए। और इसको हम देखिए यहाँ पे ऑफ कर दिया हमने। अब ये सेल्फ मारेंगे तो चालू नहीं होगा। तो ये सिक्योरिटी के लिए है कि ये एकदम बहुत टाइट है। ये बच्चे या कोई ऐसी चीज़ है फटाफट ऑन करके इसे चालू ना कर पाए, इसके लिए है। और इससे ये सेफ रहेगा। दूसरी चीज़ क्या है, इसका जो ये ड्रम है इसमें हमने मॉडिफाई किया है इसका व्हील्स को। आप देख पा रहे होंगे इसके व्हील्स को हमने मॉडिफाई किया है। ये 400 mm 600 mm चौड़ा आता है। पर हमने इसको कस्टमर्स की डिमांड थी, क्लाइंट की, कि भी इसको थोड़ा सा कम कर दो क्योंकि वहाँ पे जहाँ वाइब्रेशन करना होगा वहाँ 400 mm होगा।
तो ये हमने इसको 420-30 के लगभग में कर दिया है, इसको हमने कम कर दिया है। नई चीजें जब तक लाता नहीं हूँ तब तक मैं आपको किसी चीज के बारे में बताता नहीं हूँ, क्योंकि इसकी वीडियो मैंने ऑलरेडी बहुत सारी डाल रखी है। तो ये हाइड्रोलिक टैंक है इसका, जिसमें ऑयल है, और ये वाटर का ये टैंक है जिसमें इसमें कम से कम 20 लीटर तक पानी आता है। इसमें जहां पे नींव की भराई करते हैं, जैसे कि मान लीजिए अभी कच्ची मिट्टी आप ला रहे हैं और भराई कर रहे हैं, इसके अंदर घर की भराई कर रहे हैं या बेसमेंट की, तो इसके कंप्रेशन करने की जो ये पावर होती है, कम से कम 10 से 12 इंची तक ये नई मिट्टी भरी और पानी डाल दिया आपने, तो उस पर चलाएंगे तो 10 से 12 इंची तक गहरा दबा देगा। और इसकी फुल फोर्स जो आता है 20 टन के लगभग में आता है, और इसके अंदर 5.5 क्विंटल के लगभग में वजन होता है पूरे मशीन के अंदर में, इंजन उंजन लेके। तो मैं इसको अब बताता हूँ कि किस तरह से ये चलाते हैं। इसके साथ में कुछ औजार भी निकलते हैं, जैसे इसकी रस्सी है और कुछ ये और चाबी है, ग्रीस गन है जिससे कि इसमें ऑयल डाला जाए, वो ग्रीस भरा जाता है। तो चलाने से पहले हमें क्या करना है, इसको चालू करना है। ये देखिए, सबसे पहले हम ऑन कर देंगे, यहाँ से ये ऑन हो गया है, और इसे उठा के स्टार्ट कर देंगे। देखिए चालू हो गया। चालू होने के बाद इसे आप आगे करेंगे, देखिए ये आगे जाएगा। इसमें पानी भी खोल सकते हैं, देखिए ये पानी का टैंक है, यहाँ से हम पानी खोल देंगे। देखिए ये हमने पानी खोल दिया, अब नीचे पानी भी आएगा। चलाते समय में आप पानी भी देखिए निकलने लग गया। नीचे दिखाओ पानी, पानी कहाँ से निकल रहा है, ये देखिए अंदर को, अंदर दिखाओ, लाओ इधर दिखाओ। ये देखिए पानी कहाँ से निकल रहा है इसके अंदर, ये देखिए यहाँ से पानी निकल रहा है। ये ड्रमों के पहियों में पानी गिरता रहेगा इसका, जिससे कि ये देखिए ये पानी गिरता रहेगा। अगर आप पानी गिरता रहेगा इसके अंदर, आप आरसीसी कर रहे हैं या वहाँ पे पानी की जरूरत है तो पानी चालू कर लेंगे, और ये पानी भी गिरता रहेगा जब भी चलता रहेगा। इसकी यही स्पीड है, ये 0.3 किलोमीटर प्रति घंटे के स्पीड से चलता है। ये उससे ज़्यादा स्पीड नहीं हो सकता। इसको कितना भी तेज चलाएंगे 0.3 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से चलेगा, उससे ज़्यादा तेज नहीं चलेगा। और इसको हमें चलते में वाइब्रेशन करना है तो वाइब्रेशन भी करेगा, इसकी स्पीड यही रहेगी। अगर आप इसको तेज करते हो, कम कर रहे हो स्पीड पे, तो भी इसी स्पीड से चलेगा। ये आगे करना हो आगे जाएगा, देखिए ये वाइब्रेशन भी करेगा। ये खाली वाइब्रेशन करना हो तो वाइब्रेशन भी करेगा, और चलाना हो तो चलाएंगे भी। और बहुत ही अच्छा है ये। जो भी मशीन आप लेना चाह रहे हो, चाहे दुनिया के किसी भी कोने में हो, वो उसके बारे में पूरी डिटेल से मैंने जानकारी दे दी। और मेरे YouTube चैनल में हमेशा प्रॉब्लम सॉल्विंग और नई नई इनोवेशन की बातें होती रहती। तो कैसी लगी ये मशीनें और कैसा लगा मेरा समझाने का तरीका, मुझे पर्सनली कमेंट करके बताएं। और बहुत अच्छा लगे तो प्लीज़ शेयर कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए, अपना मित्र मुझे स्वीकार कीजिए। हमेशा मैं आप लोगों की सेवा में हमेशा हाजिर रहूंगा 24 आवर। और कोई भी मिस्टेक हो, गलती हो, उसके लिए क्षमा चाहता हूँ। कोई सा भी बिजनेस करने से पहले आप रिसर्च जरूर करें। ये नहीं कि ये मशीन वाला संजीव ने ये बता दिया तो ये कर डालूं, नहीं। आप सबसे बड़े मालिक खुद हैं, आप खुद उसके लिए जिम्मेदार हैं। कुछ भी करना है, ऑटोमोशन करना है, कुछ भी करना है तो हम खुद करें। मशीनें हमारी जिंदगी को एकदम आसान कर रही है, आपको पता ही है। अमेज़न, फ्लिपकार्ट, ये बड़ी बड़ी कंपनियां हैं, एलन मस्क की टेस्ला कंपनियां हैं। आने वाले समय में मशीनें और रोबोट ही काम करने वाले हैं, तो उसके लिए हमें डट के एकदम तैयार रहना है। हमें अपने साथ मशीनों के अकॉर्डिंग और टेक्नोलॉजी के साथ ढालते रहना है। जो जो नई नई चीजें आनी है उसको इस्तेमाल करना है। आज के जमाने में कि मैं इसका ही बता रहा हूँ, ये दुर्मुस, अगर किसी को कह देंगे ले भैया ये दुर्मुस जरा मार दे, हाफने लगेगा। मैंने इसके ऊपर एक वीडियो भी बना रखी है, बेचारा हाफने लगता है। और ये हमारा जो बंदा वो 8 घंटे में काम करेगा, ये 1 घंटे चलाएंगे, दुर्मुस मार के एकदम रेडी कर देगा। बहुत सारे एग्जांपल, ये प्लास्टर करने वाला है, आरसीसी का प्लास्टर, ये पावर ट्रोवल एकदम उसमें शाइनिंग ला देता है, बेहतरीन, और इतनी अच्छी चमक ला देगा जो कि हाथ से भी नहीं होगा। मशीनें यही चीजें करती है। अगर हमें आरसीसी काटनी हो, मान लीजिए पाइपलाइन बिछानी है, उसके अंदर हम छेनी हथौड़ी से तोड़ेंगे तो वो खराब हो जाएगी सारी आरसीसी। और इससे क्या है, काट के हमने एकदम बीच में पाइपलाइन बिछा दिया। ये पावर टीलर है, हमारा छोटा सा खेत में जोताई करना है, कोड़ना तो कुदाल लेके अगर करेंगे तो वो पसीने छूट जाएंगे।
थक और जाएंगे। आज के ये भाग दौड़ और पॉल्यूशन भरी जिंदगी में कोई उतना मेहनत कर ही नहीं पाता है। तो इसके लिए पावर ट्रिडल है, बहुत ही सारी ये सब टेक्नोलॉजी हमारी चीजें आसान कर देती है। तो मैं अमेजोन के बारे में बता रहा था, ये सब चीजें टेक्नोलॉजी से आने वाले समय में टेक्नोलॉजी है। ड्रोन आपको पता है, जो हवा में उड़ के ड्रोन 4 पंखड़ी वाला होता है ड्रोन, समझ आता हूँ आप सबको पता होगा, पर मैं लैंग्वेज के अकॉर्डिंग किसी किसी को समझ में नहीं आता है। तो क्या है, ड्रोन आजकल डिलीवरी करेंगे, ऑटोमेटिक कारें आ रही हैं। और सबसे बड़ी चीज, हमें समय के साथ बदलना पड़ेगा। 3D प्रिंटर आ रहे हैं जी। 3D प्रिंटर क्या कर रहे हैं, 3D प्रिंटर से घर बन जा रहा है, एकदम चुटकी बजा के एकदम घर बजाना है, सुंदर सा घर। सोचिए, उसमें मेन पावर की जरूरत ही नहीं है। तो हमें इसकी सबकी टेक्नोलॉजी की तैयारी करते रहनी है। परमेश्वर किशन जी हमेशा हमारे साथ है, कुछ ना कुछ रास्ता दिखाते रहेंगे और हमें इसके साथ ढल जाना है। क्योंकि वो बड़ी बड़ी कंपनियां आजकल सब ऑटोमेटिक मशीनें लगा रही है, मेन पावर की बहुत दिक्कत आ रही है। और हमारे मोदी जी भी बहुत सारा रोजगार ला रहे हैं, इसकी वजह से भी मेन पावर की दिक्कत आ रही है, लेबर की बहुत दिक्कत आ रही है। तो इन मशीनों से अपना काम बहुत आसान कर सकते हैं, उसके लिए हमेशा तैयार रहिए। तो कैसी लगी है मशीनें और कैसा लगा मेरा समझाने का तरीका, मुझे पर्सनली कमेंट कर बताएं। जो मेरे से गलतियां हुई हो प्लीज क्षमा करना। अपना छोटा भाई, छोटा अपना मित्र, अपना बेटा, अपना बंधु, कुछ भी समझ के प्लीज क्षमा करना। और महिलाओं के लिए मेरा खास निवेदन है, आप लोग बहुत शांत, शीतल, शांत दिमाग के हैं और जब भी आपके पार्टनर्स हैं या आपका जो भी है उसके साथ हमेशा खड़े रहती है, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आप सब चीज़ों का टेंशन से के भी उन लोगों के हौसले बुलंद रखती हैं, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और आप लोग जो गाइड करते रहते हैं उसके लिए भी बहुत बहुत धन्यवाद। तो मेरे साथ जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। हृदय की गहराई से नमस्कार। जय श्री कृष्ण।